तो परिमट वेकेशन आपके लिए एक और वायरल प्रोडक्ट लेके आ गया है। ये आप देख सकते हैं कैट आजकल बहुत वायरल चल रही है। ये पूरी ओरिजिनल लगने वाली है। इसका फर क्वालिटी, इसकी डिटेलिंग देख सकते हैं, बहुत ही प्यारी होने वाली है। और इसमें इस टाइप से लाइट म्यूजिक भी है और ये पूरा बैकपैक है। ये देख सकते हैं आप, इस तरीके से आप इसे हैंग कर सकते हैं। बच्चों के लिए बहुत ही यूनिक प्रोडक्ट होने वाला है। इसमें आप इस तरीके से जिद दिए इसमें सामान रख सकते हैं, बॉटल वगैरह कुछ भी। और बच्चे तो क्रेजी हैं आजकल। और ये बाहर आपको 4 से 5 हजार रुपए की मिलती है, बस परिमट वेकेशन पे आपको सिर्फ और सिर्फ कितने की 1499, सिर्फ 1499 में मिलने वाली है। तो जल्दी जल्दी अपने ऑर्डर कर सकते हैं।